हम जो है इसको पहाड़ी भाषा में कपास ही बोलते हैं, और ये पत्ते के पीछे चिपके रहते हैं। मैं इसको निकालने की विधि बताता हूँ आपको। इसको एक साइड से ब्रेक करते हैं, फिर इसकी कपास जो है यहाँ से पकड़ के, और ये कुछ इस टाइप से निकलती है, इस टाइप से। ये जो हमारे बुजुर्ग हैं वो लोग बताते हैं, जो कि अपने बकरी चुंगान वगैरह में आते थे, तो उनके पास आग जलाने के लिए जो है पहले तो कोई लाइटर माचिस थी नहीं, तो एक अगेला टाइप का एक लाइटर होता था, मतलब लोहे का, तो इसको इकट्ठा करके और फिर इसमें वो आग जलाते थे। तो ये कपास कुछ इस टाइप की होती है। ये भी हमारे जो है जंगली प्रजाति में एक सर्व में आती है।